हेलो गाइस, इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम लोग रिपेयर करेंगे बोट रॉकर्स का नेक बैंड। इसमें ये दिक्कत है दोस्तों कि जिससे एक तो तार कटी हुई है। दिखा देते हैं आपको, देखिए ये तार कटी हुई है। इसको हम लोग रिपेयर करेंगे और इसमें चार्जिंग पिन वर्क नहीं कर रहा है दोस्तों। ये भी आपको चार्ज करके दिखा देते हैं। इसको खोलकर चार्ज करके दिखा देते हैं। चार्जिंग पिन वर्क नहीं कर रही है दोस्तों। देखिए, आप देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, लाइट नहीं ग्लो हो रही है। रेड कलर की लाइट जाती है दोस्तों। देखिए लाइट बिल्कुल भी नहीं ग्लो कर रही है। इसको हम लोग निकाल लेते हैं। इसको ऑन करके पहले हम लोग देख लेते हैं ऑन होता है कि नहीं। देखिए दोस्तों, हम लोग का ब्लूटूथ ऑन हो चुका है। ब्लू लाइट जल रही है दोस्तों। ये बिल्कुल सही है। इसको ऑफ कर लेते हैं। इसको हम लोग रिपेयर करेंगे दोस्तों अच्छी तरह से। इसको पहले हम लोग खोल लेते हैं। खोल के आपको दिखा देते हैं क्या क्या है इसमें। पहले वाले इसको हम लोग रिपेयर करेंगे। इसमें हम लोग नया दूसरे नेक बैंड का तार इसमें लगाएंगे। देखिए दोस्तों, ये दूसरा नेक बैंड का तार है। इसको हम लोग चेक कर चुके हैं, दोनों तार सही हैं दोस्तों। इसमें हम लोग लगाएंगे। पहले इसी को हम लोग लगा लेते हैं, आपको दिखा देते हैं दोस्तों। इसको खोल लेते हैं। इसको खोल लेते हैं दोस्तों। तो खोलने के बाद देखिए आपको बैटरी दिख रही है दोस्तों। ये 110 mAh की बैटरी है दोस्तों और 3.7 वोल्ट में है दोस्तों। बैटरी हम लोग का बिल्कुल सही है, फुला हुआ नहीं है। इसको हम लोग देख लेते हैं अच्छी तरह से। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे जॉइंट किया गया है। अगर हम लोग यहाँ से निकालेंगे दोस्तों तो हम लोग का वो वाला तार छोटा पड़ जाएगा। इसीलिए हम लोग को इसमें से काट लेंगे और इसी में हम लोग जोड़ देंगे। देखिए दोस्तों, हम लोग का तार बिल्कुल छोटा पड़ जाएगा। इसको पहले हम लोग काट लेते हैं यहाँ से ब्लेड की मदद से। ब्लेड की मदद से पहले हम इसको काट लेते हैं दोस्तों। ब्लेड कहाँ गया? ये रहा। देखिए दोस्तों, हम लोग ब्लेड की मदद से काट चुके हैं। अब इस पे एक ठो प्लास्टिक की चीज चढ़ी होती है दोस्तों, उसको हम लोग ब्लेड से हटा लेंगे अच्छी तरह से। ब्लेड की मदद से इस पे कार्बन रस्ट चढ़ा होता है, उसको हम लोग ब्लेड की मदद से पहले हटा लेते हैं। देखिए दोस्तों, हम लोग ब्लेड की मदद से पहले हटा चुके हैं। अब इसमें वाइट कलर का धागा है दोस्तों, इसको हम लोग सोल्डिंग आयरन से हीट कर देंगे तो इसका कॉपर वायर दिखने लगेगा दोस्तों। थोड़ा थोड़ा हीट कर लेंगे तो कॉपर वायर हम लोग का दिखने लगेगा। इसके बाद हम लोग इस पे सोल्डिंग कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, हीट कर लिए हैं। ये देखिए दोस्तों, हम लोग सोल्ड भी कर लिए हैं। देखिए इस पे सोल्डिंग चढ़ चुका है। अब इसमें हम लोग लगाकर इस तारों को ज्वाइंट कर देंगे दोस्तों। देखिए अच्छी तरह से यहाँ पे फिक्स भी हो रहा है दोस्तों। हम लोग तार को भी सोल्ड कर लेते हैं। देखिए रेड वाले को रेड में और उसको आयरन की मदद से सोल्ड कर लेते हैं दोस्तों। वीडियो पसंद आई है दोस्तों तो लाइक कर सब्सक्राइब करो दोस्तों। वीडियो में बने रहिए। आपको लास्ट में दिख जाएगा दोस्तों कि कैसे हम लोग ब्लूटूथ रिपेयर करते हैं, कैसे हम लोग कर सकते हैं। आप लोग भी उसी तरह रिपेयर कर सकते हैं दोस्तों। वीडियो में बने रहिए। देखिए दोस्तों, हम लोग दोनों तारों को जोड़ चुके हैं। अब इस पे हम लोग टेप लगा लेते हैं कि शॉर्ट सर्किट ना हो, हम लोग का स्पीकर खराब ना हो दोस्तों। इसमें हम लोग टेप से अच्छी तरह से सोल्ड करेंगे,
टेप से अच्छी तरह से चिपका लेते हैं। टेप हम लोग बहुत पतला लगाएंगे दोस्तों, नहीं तो हम लोग का बैटरी फिक्स नहीं होगा दोस्तों। टेप को हम लोग को बहुत पतला वाला टेप लगाना है, नहीं तो बैटरी हम लोग का ऊपर आ जाएगा दोस्तों। ये हम लोग इलेक्ट्रिक वाला टेप यूज कर रहे हैं दोस्तों। इसको हम लोग छोटे छोटे भागों में काट लिए हैं, इसके हम लोग चिपका दे रहे हैं। देखिए दोनों चिपक चुका है दोस्तों। अब इसके बाद हम लोग फिक्स कर देंगे इसको। पहले तार को लगाएंगे तब बैटरी को लगाएंगे दोस्तों। देखिए हम लोग तार को यहाँ पे लगा लेते हैं, अब इसके बाद बैटरी को लगा देंगे यहाँ पे। वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दिया दोस्तों, नहीं तो वीडियो लॉन्ग बन रही थी, इसीलिए ये इसको फिक्स करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था दोस्तों। वीडियो को लाइक कर दी दोस्तों। देखिए दोस्तों हम लोग उसको पैक कर चुके हैं, अच्छी तरह से पैक हो चुका है दोस्तों। देखिए ये सब गंदा उंदा लगा है, उसको हम लोग लास्ट में साफ कर देंगे। अब यहाँ पे आते हैं हम लोग मेन ऊपर वाले स्पीकर को, तार को हम लोग सोल्ड करेंगे। पहले इसको हम लोग खोल लेते हैं, इसको आराम से खोलेंगे दोस्तों, थोड़ा सा भी पुश करेंगे, देखिए खुल जाएगा आराम से। देखिए इस तरह थोड़ा सा पुश करना पड़ेगा, देखिए खुल जाएगा दोस्तों, आराम से खुल गया। अब इसको हम लोग सोल्डिंग आयरन की मदद से इसको तार को हटा लेते हैं। देखिए देखिए दोस्तों हम लोग दोनों तार को हटा लिए हैं। देखिए दोस्तों हम लोग का स्पीकर निकल चुका है। अभी इसको हम लोग साइड में रख लेते हैं, इसको हम लोग निकाल लेते हैं। इसमें देखिए इसका तो कोई काम नहीं है दोस्तों, इसको हम लोग तोड़ के निकाल लेते हैं। देखिए ये भी निकल चुका है। अब इसमें जो नया वाला तार था इसमें हम लोग लगा लेते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों अच्छी तरह से लग भी चुका है। अब इसका वो लगा देते हैं जिसका तार को निकले ना, इसमें स्लिप डाल देते हैं दोस्तों कि ये तार निकले ना इसका। देखिए दोस्तों लग चुका है। अब हम लोग स्पीकर को सोल्ड कर लेते हैं। अच्छी तरह से सोल्ड करना है दोस्तों कि हम लोग को फिक्स करने के बाद टूट ना जाए। देखिए हम लोग का सोल्ड हो चुका है अच्छी तरह से। ये कैमरा थोड़ा ब्लर हो जा रहा है दोस्तों, वो जूमिंग की वजह से ब्लर हो जा रहा है। ये देखिए दोस्तों इसको हम लोग अच्छी तरह से फिक्स कर लेंगे। लेफ्ट वाला ईयरफोन है तो हम लोग का लेफ्ट वाले तरह से इसको पहले हम लोग देख लेते हैं। देखिए हाँ लेफ्ट वाला है, लेफ्ट वाले की तरह से अच्छे से सेट कर लेंगे दोस्तों। ये सेट हो चुका है। इसको हम लोग फेविक्विक की मदद से बाद में चिपका लेंगे। अब इस वाले में भी साउंड नहीं आ रही थी दोस्तों, इस वाले की भी हम लोग चेक कर लेते हैं कहाँ से दिक्कत है। पहले इसको हम लोग खोल लेते हैं। देखिए पूरा मदरबोर्ड दिख गया दोस्तों। ये देखिए दोस्तों इसका तार टूटा हुआ है, इसको हम लोग पहले सोल्ड कर लेंगे। ये तार टूट गया दोस्तों, लग रहा है कोई इसको ओपन किया था इसीलिए तार टूट गया होगा। इसको हम लोग सोल्ड कर लेंगे। सोल्ड करने में दिक्कत आ रही है। देखिए दोस्तों सोल्ड हो चुका है। अब इसको हम लोग पिन को भी ब्रश की मदद से साफ कर लेंगे।
चार्जिंग पिन को ब्रश की मदद से बिल्कुल अच्छी तरह से साफ कर लेंगे। देखिए दोस्तों, आप लोग को दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन बहुत अंदर गंदा है, कार्बन जम चुका है दोस्तों। देखिए, तभी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। इसको हम लोग ब्रश की मदद से साफ कर ले रहे हैं, तब आपको बाद में बताएंगे दोस्तों। देखिए, वीडियो थोड़ा फास्ट कर दिए दोस्तों। इसको हम लोग फिक्स कर लेते हैं। आपको लास्ट में दिखाएंगे चार्ज हो रहा है, ऑडियो आ रहा है कि नहीं दोस्तों, सॉन्ग प्ले हो रहा है कि नहीं। इसको हम लोग अब फिक्स कर लेते हैं दोस्तों। ये वाला लग रहा है उधर का है दोस्तों, इसको हम लोग उधर लगा लेते हैं। हाँ देखिए दोस्तों, इधर वाला उधर का था। अब अच्छी तरह से हम लोग पैक कर लेंगे दोस्तों। देखिए, इसका ढक्कन भी लगा लेते हैं। अब इसको हम लोग चार्ज में लगा के देख लेते हैं दोस्तों, चार्ज हो रहा है कि नहीं पहले। देखिए दोस्तों, हम लोग का बिल्कुल चार्ज हो रहा है। देखिए, रेड लाइट ग्लो कर रही है दोस्तों, हम लोग का बिल्कुल चार्ज हो रहा है। अब जो जो खुला हुआ है, जिसको जिसको हम लोग ढक्कन नहीं बंद हो रहा था दोस्तों, उसको हम लोग फेविक्विक की मदद से चिपका लेते हैं। देखिए दोस्तों, फेविक्विक की मदद से सभी को चिपका लेते हैं, तभी अच्छी तरह से बंद हो पाएगा, तो ये बार बार खुल जाएगा दोस्तों। वीडियो को फास्ट कर दे रहे हैं दोस्तों, वीडियो बहुत लंबी बन रही थी। देखिए दोस्तों, हम लोग जल्दी जल्दी से इसको पहले हम चिपका लेते हैं अच्छी तरह से। चिपकाने में बहुत ज़्यादा समय लग गया दोस्तों, इसीलिए वीडियो को हम लोग फास्ट फास्ट कर दिए हैं। देखिए दोस्तों, हम लोग का नेक बैंड बन के तैयार हो चुका है। अब इसको अच्छी तरह से साफ कर लेंगे। इसमें देखिए मट्टी जमी चुकी है, इसको ब्रश की मदद से साफ कर लेते हैं। वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दें दोस्तों, साफ करने में भी वक्त लग गया है दोस्तों, इसीलिए फास्ट कर दे रहे हैं वीडियो को। देखिए दोस्तों, हम लोग का बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। देखिए दोस्तों, बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। इसका हम लोग साउंड सुना दे रहे हैं। आप लोग नेक बैंड का तो साउंड सुन ही चुके हैं दोस्तों। वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।